नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल SK जॉब अलर्ट में। इस चैनल पे आपको रोज़ाना गवर्नमेंट जॉब से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट दी जाती है। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं आज की ताज़ा अपडेट। दोस्तों, बाबा फरीद यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंस फरीदकोट की तरफ से एक बिग अपडेट आई है। तो इस वीडियो को दोस्तों आप शुरू से लास्ट तक जरूर देखिएगा, जिससे कि आपको इस लेटेस्ट अपडेट्स के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल सके। और जो मेरे दोस्त इस चैनल पे पहली बार आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे कि मेरे लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब का नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके। तो चलिए दोस्तों, बिना समय वेस्ट किए हुए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। ये आप देख सकते हैं ऑप्शन नोटिफिकेशन आया हुआ है बाबा फरीद यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंस फरीदकोट की तरफ से। ठीक है, नोटिफिकेशन आया हुआ है। ये नोटिफिकेशन आया हुआ है जो आपके पीछे गवर्नमेंट ऑफ पंजाब डिपार्टमेंट ऑफ हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर पंजाब की तरफ से नोटिफिकेशन आया था एडवर्टाइजमेंट के रिगार्डिंग, जिसके अंदर वेरियस पोस्ट थी, जिसमें कई एग्ज़ाम तो आपके हो चुके थे। अब बात आती है आपकी कल तक की। कल तक के रिटर्न एग्ज़ाम हो चुका था आपका, अब उसके टाइपिंग टेस्ट की डेट आ चुकी है, जो कि आपका टाइपिंग टेस्ट रहेगा इंग्लिश और पंजाबी लैंग्वेज में। ठीक है जी। तो उन कैंडिडेट का जिन मेरे कैंडिडेट ने कल तक का रिटर्न एग्ज़ाम क्वालिफाई कर दिया था, अब उनका टाइपिंग टेस्ट के रिगार्डिंग शेड्यूल आ चुका है। तो देख लेते हैं क्या शेड्यूल आया हुआ है। तो ये आपका देख सकते हो शेड्यूल 4 इंग्लिश एंड पंजाबी टाइपिंग टेस्ट का रहेगा। और ये आपका कहाँ पे कंडक्ट कराया जाएगा, ये होगा आपका एकेडमिक ब्लॉक यूनिवर्सिटी लाइब्रेरी इनसाइड मेडिकल कैंपस सदीक रोड फरीदकोट में। ठीक है जी। तो अब बात करते हैं शेड्यूल क्या आया हुआ है। तो ये आप देख सकते हो 6 अक्टूबर 2020 का शेड्यूल आया हुआ है। ठीक है जी। 10 कैंडिडेट को इसमें बुलाया है। जैसे सुबह का शिफ्ट रहेगा 10 से 11 बजे का, उसमें आपको 20 कैंडिडेट का रहेगा। 11:30 से 12:30 बजे का 20 कैंडिडेट हैं। 1:30 से 2:30 बजे के 20 कैंडिडेट हैं। और 3 से 4 बजे के 10 कैंडिडेट। ठीक है जी। यानी कि आप देख सकते हो कोविड-19 के रिगार्डिंग धीरे धीरे करके थोड़े कैंडिडेट्स को ये टाइपिंग टेस्ट के रिगार्डिंग बुलाया जा रहा है। इससे पहले भी 2 शेड्यूल आपके टाइपिंग टेस्ट के रिगार्डिंग कंप्लीट हो चुके हैं। ये आपका 3rd शेड्यूल चल रहा है। ठीक है जी। जो आपके एग्ज़ाम डेट स्टार्ट हो चुकी है टाइपिंग टेस्ट के रिगार्डिंग 6 अक्टूबर 2020। अब नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट आप ये दे सकते हो 7 अक्टूबर का रहेगा। सेम शिफ्ट दे रखी है 10 से 11 बजे, 11:30 से 12:30 बजे, 1:30 से 2:30 बजे, 3 से 4 बजे। ठीक है जी। याद है सेम कैंडिडेट है 20 10 यानी कि पर डे इनके 70 कैंडिडेट्स का यहाँ पे आपका टाइपिंग टेस्ट कंडक्ट करवाया जा रहा है। नेक्स्ट रहेगा आपका 8 अक्टूबर का। ठीक है जी। सेम डेट दे रखी है, सेम टाइम है और कैंडिडेट आप दे सकते हो। ठीक है जी। नेक्स्ट आपके 9 अक्टूबर का रहेगा, जिसमें आपकी 3 शिफ्ट रहेगी 10 से, और फिर 11:30 बजे है, फिर आपका 1:30 बजे की शिफ्ट रहेगी। ठीक है जी। तो टोटल 268 कैंडिडेट का इसमें आपका टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा 4 दिनों के अंदर, 6, 7, 8 और 9 अक्टूबर को। ठीक है जी। और लिस्ट ऑफ कैंडिडेट विल बी अवेलेबल और एट यूनिवर्सिटी वेबसाइट। ठीक है जी। तो जिन में कैंडिडेट का रिटर्न ये टाइपिंग टेस्ट रहेगा उसकी लिस्ट आ चुकी है, वो भी मैं आपको दिखा दूंगा। अब बात करते हैं आपका टेस्ट कैसे कंडक्ट करवाया जाएगा और क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको साथ में लेके जाने हैं। तो इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शंस दे रखी है। कैंडिडेट को आप अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट और साथ में फ़ोटोकॉपी और आइडेंटिटी कार्ड अटेस्टेड, जो आपका एडमिट कार्ड रिलीज़ किया गया है वो सिविल सर्जन के द्वारा अटेस्टेड आइडेंटिटी कार्ड आपको साथ में लेके आना। साथ में आपको 4 कलर्ड पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो आपको साथ में लेके आनी है। ठीक है जी। और साथ में आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट, साथ में फ़ोटोकॉपी और आइडेंटिटी कार्ड है आपका गजेटेड ऑफिसर से, यानी कि सिविल सर्जन से अटेस्टेड किया हुआ आपको साथ में लेके आना है। और जब भी आपका टाइपिंग टेस्ट आएगा उससे 1 घंटे पहले आपको सेंटर में मौजूद रहना है। ठीक है जी। उससे पहले आपको पहुंच जाना है। और कैंडिडेट टाइपिंग टेस्ट के लिए आएंगे उन्हें ना तो कोई TA आपको नहीं दिया जाएगा। ठीक है जी। और कोविड-19 को देखते हुए आपको कुछ एडवाइजरी
दी गई है, तो आप इसमें चेक कर सकते हैं क्या करेगा। तो आपको फेस मास्क पहनना कंपलसरी रहेगा, सोशल डिस्टेंस रहेगी, ठीक है जी। आपकी थर्मल स्कैनिंग की जाएगी और कैंडिडेट अपना पीने का पानी साथ में लेके आ सकते हैं और अपना हैंड सैनिटाइजर साथ में रखना है। और ये आप देख सकते हो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दी हुई है। अब बात करते हैं आपके टाइपिंग टेस्ट के रिगार्डिंग, जो आपका रहेगा हिंदी और पंजाबी और इंग्लिश लैंग्वेज का, ठीक है जी। तो आप देख सकते हो पंजाबी पैसेज में आपका यूज़ होगा यूनिकोड कंपेंट रवि फ़ॉन्ट, ठीक है जी। रवि फ़ॉन्ट आपका इसमें यूज़ किया जाएगा और आपका ये 10 मिनट का आपका टाइपिंग टेस्ट रहेगा और दोनों इंग्लिश और पंजाबी टाइपिंग टेस्ट के बीच में आपका 15 मिनट का इंटरवल रहेगा। और इसमें आपके मिनिमम ग्रोस टाइपिंग स्पीड आपकी 30 होनी चाहिए, ठीक है जी। 30 से ऊपर होगी तो बहुत बढ़िया है, कम होगी तो आप इसके लिए डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। अब बात करते हैं इसमें देखा टाइपिंग टेस्ट रिलेटेड इंस्ट्रक्शंस दे रखी है, तो ये आप ये चेक कर लीजिएगा, ठीक है जी। ये आप देख सकते हो, ये आपकी करेक्ट वोकल लैंग्वेज यूजेस रहेंगे और इंस्पेंट की बोर्ड की कॉम्बिनेशन रहेगा, ठीक है जी। कौन से शिफ्ट की के साथ कौन सा बटन दबाने के साथ में ये अक्षर टाइप होंगे, ठीक है जी। ये आप देख सकते हैं, ये रॉन्ग रहेंगे, ये आपके राइट रहेंगे। तो इस तरह से आप ये कॉम्बिनेशन दिया हुआ है, तो आप इसको एक बार रीड कर लीजिएगा, टाइपिंग टेस्ट की अच्छी से प्रैक्टिस कर लीजिएगा। अब बात करते हैं कैलकुलेशन ऑफ एरर पे, कैसे आपकी कैलकुलेशन कैलकुलेट की जाएगी। और ये आपके स्पीड कैलकुलेशन का एग्जांपल दे रखा है, तो ये आप ये चेक कर सकते हैं, ठीक है जी। तो अब बात करते हैं आपके जिन मेरे कैंडिडेट का टाइपिंग टेस्ट है, तो उनकी लिस्ट दे लेते हैं किन कैंडिडेट का टाइपिंग टेस्ट रहेगा। तो ये आप देख सकते हो लिस्ट आई हुई है कैंडिडेट की बाकायदा। यहाँ पे कैंडिडेट का सीरियल नंबर है, यहाँ पे रोल नंबर दे रखे हैं, ठीक है जी। और साथ में आपके नाम है, यहाँ पे फादर नेम है, यहाँ पे तिथि है और कौन से समय में आपका लिया जाएगा। तो ये इस तरह से आप चेक कर सकते हैं अपने डेट वाइज और समय के अनुसार कैंडिडेट का लिस्ट, नाम और रोल नंबर दिए हुए हैं। तो टोटल आप देख सकते हो 7 पेज की PDF फाइल आई हुई है और टोटल कैंडिडेट है इसमें 268 जिनको टाइपिंग टेस्ट होना बाकी है, ठीक है जी। तो इसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, या आप ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके भी इसे डाउनलोड करके चेक कर सकेंगे। तो आशा करता हूँ दोस्तों मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। और दोस्तों वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ इसे ज़रूर शेयर करें। और जो मेरे दोस्त इस चैनल पे पहली बार आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे कि मेरी लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब का नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक लेटेस्ट अपडेट्स के साथ में। इसी के साथ धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद जय भारत।